हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है मुझे कोरोना हुआ था और अब मैं पूरी तरह से रिकवर हो चुकी हूँ। तो आज मैं आपके साथ नीम के काढ़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही इफेक्टिव है। तो होप आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। चलिए नीम का काढ़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। नीम का काढ़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे नीम की कुछ पत्तियाँ ली हैं। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और ये मोटा पार्ट होता है, स्टेम जो होता है जो टहनियों का, उसको मैंने कूट लिया, आप देख सकते हैं। और आधी चम्मच मैंने सेंधा नमक लिया है। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया, उसको मैंने कूट लिया है। थोड़ा सा गुड़ लिया है। लौंग को मैंने पाउडर बना के रख ही लिया है, क्योंकि रोज़ काढ़ा बनाने, दूध गर्म करने में इसका यूज़ हो रहा है। और अजवाइन को भी मैंने बारीक पीस के फाइन पाउडर बना लिया है। तो चलिए काढ़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। ये काढ़ा बड़ा ही हेल्दी है और कोरोना से लड़ने में बहुत ही सफल है ये। तो चलिए काढ़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। पतीले में मैंने 2 कप पानी लिया है। इसमें नीम की पत्तियाँ, जो डंठल हैं उसे, अदरक, आधी चम्मच अजवाइन, आधी चम्मच लौंग का पाउडर जो बनाया है, नमक आधी चम्मच, सेंधा नमक, गुड़। सभी को अच्छे से खौला देना है। ये बहुत ही कड़वा होता है, लेकिन कल मैंने बना के इसको पिया था तो टेस्ट तो बिल्कुल आ ही नहीं रहा, स्मेल आ ही नहीं रहा, तो तीखा लगा ही नहीं मुझे। लेकिन इसको पीने के बाद थोड़ा सा टेस्ट वापस आया था। तो इसको एक बार में तो नहीं, 2-4 बार पीने के बाद टेस्ट भी वापस आ जाएगा और बेटर फील होता है। पीने से बहुत ही आराम मिला मुझे, काफ़ी आराम मिला। तो अच्छे से खौला लेना है। आज मैंने इसको 2-3 बार पिया है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। सांस लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी, तो इसमें भी आराम आया मुझे। बेटी को भी मैंने दिया है। गुड़ हमारे जो घुल गए हैं, गुड़ थोड़ा सा और 2 मिनट में और इसको अच्छे से पकाऊंगी। अभी आप जितनी भी कड़वी और खट्टी चीज़ खाएंगे पिएंगे, वो आपको कोरोना से आराम दिलाएगा। कड़वी चीज़, खट्टी चीज़, जैसे विटामिन सी हो गया, नींबू हो गया, बहुत ही आराम मिलेगा इससे। मुझे तो काफ़ी आराम आया था इस काढ़ा से। काढ़ा बनके रेडी हो चुका है। ये बनके कुछ इस तरह से लग रहा है।